कल हमने 3 कंडीशंस के बारे में पढ़ा था इक्वलिटी में। पहली कंडीशन थी अपने पास आइदर और, सेकंड थी नाइदर नोर, और थर्ड थी अपने पास नॉट इक्वल। तो मैंने यहाँ एक क्वेश्चन लिखी है, ए इक्वल टू बी ग्रेटर देन सी लेस देन डी लेस देन इक्वल टू ई, और 3 कंक्लूजन्स लिखे हुए हैं यहाँ पर। तो हम इसको इससे टेली करेंगे। जब हम टेली करते हैं तो हम देखते हैं कि ए ग्रेटर देन डी, डी ग्रेटर देन इक्वल टू ए। तो हम जो ये इक्वेशन है हमारी ए इक्वल टू बी ग्रेटर देन सी लेस देन डी, ये वाली जो कंडीशन दी हुई है हमें, तो इससे हम इससे सर्टिफाइज करते हैं। तो ए डी, डी ए, तब हम देखते हैं कि इसमें हमें एक, यहाँ तो हमारी सीरीज ब्रेक हो ही रही है, तो हमें ये दोनों रॉन्ग होंगे। तब हम इसको चेक करते हैं वापस, तो ए डी और डी ए, तो इनमें हम देखते हैं 3 साइंस हमें चाहिए, तो उसके लिए हमें 3 साइंस हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है। तो हम इसको लिखेंगे ए लेस देन इक्वल टू डी। तो पहला ग्रेटर देन, दूसरा लेस देन हो गया, तीसरा इक्वल टू हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों जो कंडीशन है ये आइदर और है, ये दोनों आएगी आइदर और में। फिर हम देखते हैं दूसरी वाली कंडीशंस को, ए डी, और इसको भी करते हैं तो ए ग्रेटर देन इक्वल टू डी। हम इसको चेक करते हैं तो वापस इन दोनों में सीरीज ब्रेक है, तो इसलिए ये दोनों ऑब्वियसली रॉन्ग। तब हम इसको वापस चेक करते हैं आइदर और की कंडीशन के लिए। तब हम देखते हैं कि इसमें ओनली 2 ही सिंबल्स हमें अवेलेबल है, ग्रेटर देन और इक्वल टू। तो हम इसको बोलेंगे, इसमें हमें होगा नाइदर नोर। तो इसलिए इसमें ये हमारा सेकंड वाला, और इस वाले में हमारा फर्स्ट वाला। अब देखते हैं सी इज़ नॉट इक्वल टू ई। अब सी इज़ नॉट इक्वल टू ई है, इसमें हम देखते हैं कि सी लेस देन डी और लेस देन इक्वल टू ई। अब हमें पता है कि जब हम नॉट इक्वल टू वाली कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं तो हमें ग्रेटर देन और लेस देन दोनों ही साइंस की ज़रूरत होती है। पर हम देख रहे हैं इसमें कि हमें ऑलरेडी जो 6 साइन दिए हुए हैं उसमें इक्वल टू भी है, तो ये ऑब्वियसली रॉन्ग होगी। तो ये सारी चीज़ हमने कल देख ली थी। जो इस टाइप की फॉर्म दी हुई है, इस टाइप की फॉर्म हमारे एग्ज़ाम में पूछी जाती है। तो हम इसको सिंपल फॉर्म में लेते हैं। तो इन सब में चेक करेंगे कि कौन कौन से कॉमन वर्ड है। जब हम सबसे पहले लिखते हैं P ग्रेटर देन T, देन P कॉमन चेक करते हैं कि किसमें P कॉमन आ रहा है। तो इसमें P कॉमन आ रहा है, तो हमारे इसमें लिखेंगे Q ग्रेटर देन P। देन वापस हम चेक करेंगे Q कॉमन वर्ड किस में है, तो देन ये रहा। तो ये हमारी फॉर्म कंप्लीट हो गई है। हम फिर इसमें कंक्लूजन्स जो है हम इसमें चेक करेंगे। सबसे पहले हमारा है Q इज़ नॉट इक्वल टू P। हम चेक करते हैं कि इसमें 2 साइंस रिक्वायर्ड है नॉट इक्वल टू में। देन हम यहाँ पे चेक करते हैं तो QP डायरेक्ट दिया हुआ है, बट यहाँ पे हमें सिंगल सिंबल्स गिवन है, देन रॉन्ग। फिर हम सेकंड वाले को चेक करते हैं R ग्रेटर देन Q। हमें यहाँ पे पूरा चेक करते हैं, तो हम यहाँ देखते हैं कि R लेस देन इक्वल टू Q दिया हुआ है, बट हमें जो रिक्वायर है वो है ग्रेटर देन, बट यहाँ पे हमारे पास है लेस देन एंड इक्वल टू, देन रॉन्ग। अब लास्ट है P इज़ नॉट इक्वल टू R, 2 साइंस अगेन। देन हम चेक करते हैं P एंड R में रिलेशन। तो यहाँ पे हमारे ग्रेट लेस देन इक्वल टू आ रहा है, यहाँ पे ग्रेटर देन आ रहा है, तो इस जगह पर हमारी सीरीज ब्रेक हो चुकी है और हमें सिग्नेचर 2 साइंस की ज़रूरत है। तो हम देखते हैं यहाँ पे हमें मिल रहा है लेस देन इक्वल टू एंड ग्रेटर देन, बट 2 साइंस होनी चाहिए, इक्वल टू हमें फॉलो नहीं करता, इसलिए ये रॉन्ग। हम इसमें एक और चीज़ से चेक कर सकते हैं जिससे हमारा सिंपल एंड जल्दी भी हो सकता है। Q इज़ नॉट इक्वल टू P। तो हम यहाँ पे देखते हैं Q एंड P में रिलेशन, सिंगल सिग्नेचर गिवन, देन रॉन्ग। फिर सेकंड R ग्रेटर देन Q, यहाँ पर हम देखते हैं, पर हमें यहाँ पे R के साथ में लेस देन वाला साइन मिल रहा है, तो हमें चाहिए बट ग्रेटर देन, तो ऑब्वियसली रॉन्ग। पर Q ग्रेटर देन है P से, यहाँ पर Q ग्रेटर देन इक्वल टू है R से, तो इसका मतलब जो यहाँ पर इक्वल टू है तो हमें उसमें वहाँ पर इक्वल टू का साइन भी गिवन है, तो इसलिए ये वाली टर्म्स रॉन्ग होगी अपनी। अब हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो इसको हम सिंपल फॉर्म में करते हैं, AC C ग्रेटर देन B। अब यहाँ पे दिया B
ग्रेटर देन डी, हम दो पॉसिबिलिटी है, एक हम यहाँ इसको यहाँ पर भी लिख सकते हैं अगर हमें चेक करना है तो, क्योंकि ये हमें एक कंडीशन दी हुई है। तो हम जब चेक करते हैं सी नॉट इक्वल टू ए, देन सी, तो यहाँ पे हमें सीधा एक रिलेशन दिया हुआ है कि ए लेस देन सी, ए सी से छोटा है, तो इसलिए हमारा पहला वाला रॉन्ग, बिकॉज डायरेक्ट रिलेशन दिया हुआ है, हमें दो सिम्बल्स ज़रूरत होती है बट नहीं। सेकेंड है सी ग्रेटर देन ए, अब हम यहाँ पे चेक करते हैं सी ग्रेटर देन ए, यहाँ पर हमें दिया है सी ए लेस देन सी, इसको जब हम चेंज करके लिखेंगे तो ए ग्रेटर देन सी ग्रेटर देन ए, तो ये राइट। थर्ड चेक करते हैं ए लेस देन बी, तब हम ए लेस देन बी चेक करते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है एक टर्म बी ग्रेटर देन डी इक्वल टू ए एंड डी दोनों इक्वल टू है, और बी ग्रेटर देन डी है तो बी ग्रेटर देन ए होगा, हम इसे डायरेक्ट यूँ भी लिख सकते हैं इस तरीके से भी, तो ये हमारा फॉलो करता है। इसी तरीके से हम इसको भी चेक कर सकते हैं, सी इज़ नॉट इक्वल टू है, तो हम चेक कर सकते हैं दोनों में यहाँ पे कंडीशन से डायरेक्ट, तो ये डायरेक्ट हमें दिया हुआ है कि ये ऑलरेडी लेस देन है, तो इसलिए ये ऑब्वियसली यहीं से डायरेक्ट गलत हो सकता है। क्वेश्चंस हमारे कोडिंग टाइप में आते हैं, जिस तरीके से साइंस में आते हैं एट द रेट, डॉलर, हैश, स्टार, परसेंटेज, इस टाइप में दिए होते हैं। तो यहाँ पे पहला दिया हुआ ए एट द रेट बी, मीन्स ए इज़ नॉट लेस देन बी, इसका मतलब हुआ कि ए बी से लेस देन नहीं है, मतलब छोटा नहीं है, तो इसका होगा हमारे पास ए एट द रेट बी, तो हम इसको लिखेंगे यहाँ से, तो हम लिख सकते हैं इसको ए ग्रेटर देन इक्वल टू बी। अब ऐसे ही सेकंड दिया हुआ है ए डॉलर बी, मीन्स ए इज़ नाइदर लेस देन नॉर ग्रेटर देन बी, मतलब ए बी से छोटा नहीं है एंड बड़ा भी नहीं है, ठीक है ना, नाइदर लेस देन नॉर ग्रेटर देन, तो इसका मतलब हुआ ए डॉलर बी ए इक्वल टू बी, यानी कि ए बी के बराबर है। थर्ड दिया हुआ है ए हैश बी, ए इज़ नाइदर लेस देन नॉर इक्वल टू बी, मतलब ए बी से छोटा भी नहीं है एंड बराबर भी नहीं है, तो इसके लिए हम लिख सकते हैं ए हैश बी, तो ए न तो उससे छोटा है न बराबर है, ए ग्रेटर देन बी, फॉलो। देन ए स्टार बी, यहाँ पर हम देखते हैं ए इज़ नॉट ग्रेटर देन बी, मतलब ए बी से बड़ा नहीं है, तो ऑब्वियसली ए बी से बड़ा नहीं है तो छोटा होगा, ए लेस देन इक्वल टू बी। अब लास्ट कंडीशन है ए परसेंटेज बी, अब इसमें लिखा हुआ है मीन्स ए इज़ नाइदर ग्रेटर देन नॉर इक्वल टू बी, तो ए न तो बी से बड़ा है न उसके इक्वल टू है, तो ए लेस देन बी, तो ये जो हमारी सारी कंडीशंस लिखी हुई थी इसको हमने पूरी कोडेड फॉर्म में जो थी इसको हमने चेंज करके हमारी जो नॉर्मल फॉर्म है उसमें कन्वर्ट कर, हमने जो सारे कोडेड फॉर्म थे वो यहाँ पे लिख दिए। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं उसी कोडेड फॉर्म में, एल स्टार पी, पी परसेंटेज वी, वी हैश डी, और इसी के साथ में इसके दो कंक्लूजन है एल स्टार वी, एल डॉलर डी। अब हम ये पूरी जो हमारी इक्वेशन है इसको इसके हिसाब से चेक करते हैं, तो देखते हैं एल स्टार पी। अब एल स्टार पी को लिखा हुआ है यहाँ पर ए ग्रेटर देन बी, तो हम लिखेंगे इसको एल लेस देन पी, ए लेस देन इक्वल टू बी, तो हम यहाँ पर जो लिखेंगे एल लेस देन इक्वल टू पी। सेकेंड चेक करते हैं पी परसेंटेज बी, यहाँ लिखा हुआ है ए लेस देन बी, तब हम इसको देखते हैं कि हमारे पास कॉमन टर्म है यहाँ पर पी, यहाँ पर भी पी है, तो हम जब इसको लिखेंगे पी परसेंटेज वी को, तो हम इसको पी लेस देन वी लिखेंगे, तो हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हैं, तो पी लेस देन वी। फिर हम चेक करते हैं टर्म, कॉमन टर्म वी आ रही है दोनों में, वहाँ पे दिया हुआ वी हैश डी, यहाँ पर इसका मतलब है वी ग्रेटर देन डी, हम इसको यहाँ पे पुटअप करते हैं, देन ये हमारी नॉर्मल फॉर्म हो गई।
हम इस नॉर्मल फॉर्म से अब हमारा चेक करते हैं। तो एल हम यहाँ पे चेक करते हैं। अब हम देखते हैं इस पर कि एल स्टार वी, एल स्टार वी का मतलब आएगा हमारे पास एल लेस देन इक्वल टू वी। सेकेंड है एल डॉलर डी, डॉलर का मतलब है इक्वल टू, तो एल इक्वल टू डी। हम इसको इक्वेशन से चेक करते हैं, एल लेस देन इक्वल टू वी, तो हमारे पास डायरेक्ट रिलेशन आ रहा है एल लेस देन वी। तो हमारी ये इक्वेशन, यहाँ पे हमें इक्वल टू साइन भी रिक्वायर्ड है, तो ये रॉन्ग। सेकेंड है एल इक्वल टू डी, तो यहाँ पर एल और डी में कोई रिलेशन नहीं है, सीरीज़ भी ब्रेक है, तो ये हमारा रॉन्ग होगा। तो हम इस तरीके से ये जो कोडेड फॉर्म वाले क्वेश्चन हैं उनको इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। हम यहाँ पे कोडेड फॉर्म वाला क्वेश्चन देखते हैं। वी स्टार डब्ल्यू मीन्स स्टार का मीन लेस देन इक्वल टू, तो वी लेस देन इक्वल टू डब्ल्यू, कॉमन टर्म डब्ल्यू, देन डब्ल्यू डॉलर एच, डॉलर मीन्स इक्वल टू, देन हम इक्वल टू करके एच लिखेंगे, फिर कॉमन टर्म एच बोथ एट द रेट लेस देन ग्रेटर देन इक्वल टू आई। अब हम इसको यहाँ पे देखते हैं, वी स्टार आई, इसका मतलब है वी लेस देन इक्वल टू आई। सेम आई स्टार डब्ल्यू, तो आई लेस देन इक्वल टू डब्ल्यू। अब हम इसको इसमें चेक करते हैं, तो वी लेस देन इक्वल टू आई, तो वी एंड आई यहाँ पर हमारी सीरीज़ ब्रेक हो रही है, सीरीज़ ब्रेक हो रही है, तो ये कैंसिल। फिर हम देखते हैं आई लेस देन इक्वल टू डब्ल्यू, तो आई लेस देन इक्वल टू डब्ल्यू, आई एच डब्ल्यू। हम देखते हैं कि आई एंड डब्ल्यू में जो रिलेशन है, तो डब्ल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू आई, तो ये हमारा ये टर्म फॉलो करती है, फर्स्ट वाली टर्म हमारी फॉल्स है। हम यहाँ पे आती है कि डेफिनेटली ट्रू एंड डेफिनेटली फॉल्स होता क्या है, तो उसके लिए हम एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। ऐसे हमने ले लिया ए बी टू सी इक्वल टू डी, हम यहाँ लेते हैं ए सी ए सी। हम इसमें देखते हैं ए लेस देन सी, हमारे पास इक्वेशन दी हुई है ए लेस देन बी लेस देन इक्वल टू सी, तो ऑब्वियसली ए लेस देन सी ट्रू होगा, वो भी 100%, क्योंकि यहाँ पे हमें कंडीशन दी हुई है पूरी पूरी सिंपल सी, तो ये हमारी डेफिनेटली ट्रू होगा। अब हम दूसरी वाली चीज चेक करते हैं, ए ग्रेटर देन सी, ए ग्रेटर देन सी हम चेक करते हैं, तो यहाँ पे हमें कंडीशन दी हुई है ए लेस देन सी की, तो इसलिए हमारा ए ग्रेटर देन रॉन्ग होगा। रॉन्ग भी कौन सा होगा, वो डेफिनेटली फॉल्स, फॉल्स। हम इस इक्वेशन को चेक करते हैं। अब हम लिखते हैं ए लेस देन बी लेस देन इक्वल टू वाई लेस देन इक्वल टू डी। हम कॉमन वर्ड चेक करते हैं, लेस देन पी लेस देन इक्वल टू जे। अब हम पहली वाली टर्म को चेक करते हैं इसमें, जब हम पहली वाली टर्म को चेक करते हैं y ग्रेटर देन z, हम देखते हैं यहाँ पर कि हमें y एंड z में जो रिलेशन यहाँ पे मिलेगा वो मिलेगा y लेस देन z का, y लेस देन z का मिलेगा। तो हम चेक करते हैं, पहली वाली कंडीशन है y ग्रेटर देन z, तो ये हमारा जो है हमें दिया हुआ है सिम डायरेक्टली y लेस देन z, तो हमारा y ग्रेटर देन z रॉन्ग होगा, वो भी डेफिनेटली फॉल्स में जाएगा। सेकेंड वाला हम स्टेटमेंट चेक करते हैं, y लेस देन z, तो हमारा y लेस देन z यहाँ पे आया हुआ है, इसलिए ये हमारा ट्रू होगा। ट्रू में भी डेफिनेटली ट्रू, तो ये हमारा डेफिनेटली फॉल्स एंड डेफिनेटली ट्रू वाला क्वेश्चन लिया है, जिसका हमें कंक्लूजन दिया हुआ है और हमें उससे उसका स्टेटमेंट चेक करना है। यहाँ दिया हुआ है ए लेस देन इक्वल टू एच, ए ग्रेटर देन जी, ये डेफिनेटली ट्रू होते हैं, तो हम इनमें से चेक करेंगे। तो हम फर्स्ट स्टेटमेंट चेक करते हैं जिसके लिए बी लेस देन इक्वल टू ट्रू हो, तो बी हमारा ये रहा, एच ये रहा, तो हमें यहाँ से टर्म मिल रही है बी लेस देन एच, तो ऑब्वियसली रॉन्ग। सेकेंड टर्म में हम चेक करते हैं, बी यहाँ पर है हमारा, एच यहाँ पर है, सीरीज ब्रेक हो रही है यहाँ पे, तो सेकंड भी हमारा रॉन्ग जाता है। थर्ड हम चेक करते हैं,
बी और एच के लिए, बी ए रहा हमारा, एच ए रहा, तो यहाँ से हमें मिलता है बी लेस देन इक्वल टू एच। तो पहली कंडीशन के लिए हमारा ये ट्रू है। हम यहाँ पर सेकंड कंडीशन भी दी हुई है हमें ए ग्रेटर देन जी, तो हम ए ग्रेटर देन जी के लिए चेक करते हैं। तो ए लेस देन ओ ग्रेटर देन जी, तो यहाँ पे हमारी सीरीज ब्रेक हो रही है, तो सेकंड के लिए हमारा फॉल्स होता है। अब हम फोर्थ स्टेटमेंट चेक करते हैं। फोर्थ स्टेटमेंट में हमारा बी एंड एच ट्रू है, यहाँ पे बी लेस देन इक्वल टू एच, तो पहली कंडीशन के लिए हमारा ये स्टेटमेंट सही है। हम चेक करते हैं उसके बाद में सेकंड कंक्लूजन, ए ग्रेटर देन जी, हमारा ए यहाँ पर है, हमारा जी यहाँ पर है। हम बीच में साइंस चेक करते हैं कि कहीं पर कोई सीरीज तो ब्रेक नहीं हो, नहीं, तो हमारा ये आता है ए जी लेस देन ए। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो ये कंक्लूजन दिया हुआ था, हमें जो डेफिनेटली ट्रू स्टेटमेंट देखना था इसके लिए, जिसमें ये उस स्टेटमेंट के लिए हमारे जो ये कंक्लूजन्स है ये कम्प्लीटली डेफिनेटली ट्रू होता है। तो इसके लिए हम देखते हैं कि हमारा जो फोर्थ स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है। इस तरीके से हम डेफिनेटली ट्रू एंड फॉल्स चेक करते हैं।